टॉप 10 न्यूज में। दार्जिलिंग में लोहा पुल टूटने से 13 लोगों की मौत हुई। भारी बारिश की वजह से टूटा दुधिया लोहा पुल। भूस्खलन के चलते कई सड़कें भी बंद। सरकार ने फास्टैग के नियमों में किया बदलाव। यूपीआई से टोल पेमेंट सस्ता हुआ। फास्टैग नहीं होने पर यूपीआई से 1.25 गुना ही देना होगा। नए नियम 15 नवंबर से होंगे लागू। बिहार के लिए कांग्रेस ने नियुक्त किए पर्यवेक्षक। बिहार चुनाव की अधीर रंजन चौधरी, अशोक गहलोत, भूपेश बघेल को दी गई जिम्मेदारी। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद एक्शन तेज। एमपी, राजस्थान, तमिलनाडु और केरल में दवा बैन। छिंदवाड़ा में दवा कंपनी पर केस दर्ज। एक डॉक्टर गिरफ्तार। उत्तर प्रदेश में भी कोल्ड ट्रिप सिरप की बिक्री पर लगाई गई रोक। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि इसकी सप्लाई सरकारी अस्पतालों में नहीं की जा रही। निजी अस्पतालों में भी इसके उपयोग रोकने के आदेश। बरेली हिंसा के बाद बुलडोजर एक्शन तेज। बरेली में आज भी चल सकता है बुलडोजर। फरहत का मकान भी किया गया सील। फरहत ने दी थी तौकीर रजा को शरण। पाकिस्तान ने बलूचों को फिर बनाया निशाना। बलूच आबादी पर पाकिस्तान ने किया हमला। टैंकों और भारी तोपखाने का किया इस्तेमाल। बांग्लादेश में फिर एक मंदिर पर हमला। दिनाजपुर जिले में मंदिर पर हमला हुआ। मंदिर में मां दुर्गा की मूर्तियां तोड़ी गई। वैष्णो देवी यात्रा 7 अक्टूबर तक स्थगित। 8 अक्टूबर को फिर से शुरू होगी यात्रा। खराब मौसम को देखते हुए श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने लिया फैसला। और उत्तर प्रदेश के बहराइच में आदमखोर भेड़िए की दहशत। बहराइच में भेड़िए ने फिर बोला हमला। 2 लोग गंभीर रूप से घायल। और चलिए आपको बता दें, राज्यसभा चुनाव के लिए आप उम्मीदवार